ভালো আছো, সুস্থ আছো। আমি রিনি সিম্পল লাইফস্টাইল তোমাদের সবাই কালকে জানছি। আজ নিয়ে এসেছি স্নেজিং চ্যালেঞ্জের পার্ট 2। তো এর আগের দিন স্নেজিং চ্যালেঞ্জ করেছিলাম ফুল ঝাড়ুর ওই কাঠি দিয়ে। আজকে করব স্নেজিং চ্যালেঞ্জ এইটা রুই মানে তুলো দিয়ে। রুই বলে না, রুই হিন্দিতে রুই বলে, বাংলায় তুলো বলে, কটন, ওটা দিয়ে করব। তো সেদিন তো 5টা হাঁচি দিয়েছিলাম, আজ জানি না কতগুলো দিতে পারবো। তো জানি না পারো না কতগুলো পারো, কারণ স্নিজিং চ্যালেঞ্জ মানে আজকে এটা দিয়ে কতগুলো হাঁচি দিতে পারি। সেদিন তো 5টা দিয়েছি এর আগের দিন, তো আজ কতগুলো দিতে পারি সেটা তোমাদেরকে দেখাবো। তো আশা করি তোমাদের মজা লাগবে, ভালো লাগবে। একটু কষ্ট হয় তবুও করে নিই, ভালো লাগে। তো এর আগে যেটা করেছিলাম সেটা অনেকে অনেক কমেন্ট করেছে, অনেকে বলেছে খুব মজা পেলাম, খুব হাসলাম। তো এটা আমার জন্য অনেকটা বড় পাওয়া। তো আমার জন্য যাই হোক আমি কাউকে তো হাসাতে পেরেছি, কেউ আমার জন্য একটু খুশি হয়েছে, হেসেছে, তো ভালো লাগে এগুলো, তার জন্যই করি। हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो। देखो आज फिर से आ गई स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2 लेके। तो उस दिन मैंने 5 छींक मारा था, तो आज कितना छींक मारते हो वो दिखाऊंगी, वो भी रुई से, जिसको कॉटन बोलते हैं, बंगाली में तुलो बोलते हैं। तो एक रुई से कितना सीख मारती हूँ मैं वही दिखाऊंगी। ये उस दिन जो मैंने वीडियो बनाया था ना स्नीजिंग चैलेंज का, तो उसमें बहुत सारा कमेंट आया, जो हम लोगों ने बहुत हंसा, बहुत मज़ा आया। तो अच्छा लगता है सुन के, जो मेरे लिए किसी ने हंसा, किसी ने मतलब मज़ा, किसी को मज़ा आया, तो अच्छा लगता है। आप लोग हंसते हो, मेरे को भी अच्छा लगता है सुनने में। इससे मतलब और क्या हो सकता है ना। तो चलिए शुरू करते हैं रूही से। और आप लोगों के दिमाग में कोई फ़नी वीडियो हो तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बता देना, मैं करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो चलिए मैंने मतलब हैंकी लेना भूल गई, हैंकी ले लो। नहीं हुआ। आप लोग गिनती करना, मेरे गिनती से बाहर हो रहा है, क्योंकि आप चीज मांगोगे या गिनती करूँ, आप लोग गिनती करना, ठीक है। पहले दिन से ज़्यादा मांगूंगी। नाक लाल हो गई मेरी, पूरा नाक लाल हो गई।
आँख से पानी निकल गया। रोना पड़ रहा है मेरे को। आज इतना ही है, फिर दूसरा कोई चैलेंज वीडियो लेके आऊंगी और कोई फनी वीडियो आप लोगों के दिमाग में हो तो बता देना, ठीक है।